वाह! ये देखो दोस्तों, चुटकी की ऑटो रिक्शा, वो भी सीएनजी वाली। वाह क्या बात है। चलो चलो चलो। वाह! ये देखो, ये कौन कौन सी गाड़ी है। ये तो ट्रैक्टर है। ये क्या है। वाह! इतनी बड़ी गाड़ी, क्या बात है। इसके ऊपर ये क्या कर रहा है भाई। सुपर बाइक। वाह वाह वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। इसका कलर कितना प्यारा लग रहा है, जबरदस्त। छोटा भीम का ऑटो रिक्शा। वाह कितना मस्त लग रहा है। टैक्सी। वाह वाह वाह। मिनी ट्रैक्टर। वाह वाह वाह। ऑयल टैंकर, मिनी टैंकर। वाह, लवली कार। और ये क्या है गाइज, आपका प्यारा जेसीबी। क्या बात है। इतनी सारी गाड़ियाँ, वो भी इतने सुंदर कलर में। वाह कितना अच्छा लग रहा है ये तो। चलो चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलो ये ऑयल टैंकर को चलाते हैं। वाह, रास्ता काफ़ी ख़राब है दोस्तों, फिर भी हम चला रहे हैं। बहुत मज़ा आने वाला है गाइज इस पूरी वीडियो में। चलो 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 चलो। ओ नो नो नो, बहुत ख़राब रास्ता है। चलो चलो चलो, क्या बात है क्या बात है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। वाह, चलो इसको रखते हैं और दूसरी गाड़ी लेते हैं। वाह, हमने लिया है लवली कार। इसका कलर तो देखो गाइज, और इसका चक्का का रंग तो देखो, एकदम पूरा ब्लैक है। वाह कितना अच्छा लग रहा है। तो एकदम ख़राब सड़क है, फिर भी इस पे जा रहे हैं। वाह बहुत मज़ा आ रहा है। चलो चलो चलो, इसको भी रखते हैं। और अब लेते हैं हम मिनी ट्रैक्टर को। देखो कितना छोटा है, कितना मज़ा आएगा। गाड़ी जितनी छोटी हो उतना ही ज़्यादा मज़ा आता है, और डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा रहता है। चलो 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 चलो, क्या बात है दोस्तों, क्या बात है। चलो इसको इधर से लेके चलते हैं। वाह, चल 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 चल। वाह देखो देखो, इसके 6 चक्के हैं, छोटे बड़े हर साइज के, बिल्कुल ओरिजिनल ट्रैक्टर के थे। तो अरे वाह, ये तो जेसीबी है। क्या बात है दोस्तों। वाह वाह वाह, येलो कलर की जेसीबी। इसका चक्का तो देखो। वाह, चलो चलो चलो, क्या बात है क्या बात है। हर तरफ से तो मस्त लग रहा है। चलो चलो चलो, ये देखो एकदम खराब रास्ते पे भी कितना मस्त जा रहा है ये तो। वाह क्या बात है। चलो चलो। ओ नो नो नो, ये क्या हुआ। चलो चलो अगले गाड़ी को लेके आते हैं हम। वाह, ये देखो टैक्सी एकदम। ये अरे वाह, ये तो काफ़ी तेज़ जा रही है गाइज। वाह बहुत बढ़िया। देखो देखो देखो, ये भी येलो कलर का है, और इसका कलर तो देखो, और क्या बोला जाता है, इसका स्टिकर देखो कितना प्यारा लग रहा है। वाह, इसको भी रखते हैं। और हम लेते हैं ऑटो रिक्शा छोटा भीम का। वाह, सीएनजी ऑटो रिक्शा। इसका चक्का देखो, ये तो दूसरे कलर का है, और गाड़ी भी दूसरे कलर का है, ब्लैक है और ऑरेंज है। क्या बात है, चुटकी का गाड़ी। वाह, और चलो और क्या है और क्या है। ये देखो, हम लेते हैं इस सुपर बाइक को। सुपर बाइक पूरा का पूरा ग्रीन कलर का है, कितना अच्छा लग रहा है ये तो। चलो चलो इसको हेल्प करते हैं इस खराब रास्ते से चलने में। चलो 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 दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। वाह क्या बात है क्या बात है, बहुत प्यारा बहुत प्यारा, कितना अच्छा लग रहा है। तो चलो इसको रखते हैं। और अब क्या बचा है, ये देखो इतना बड़ा गाड़ी। वाह, इसके ऊपर का डिज़ाइन तो देखो कितना अच्छा लग रहा है, और इसका स्टिकर देखो कितना प्यारा लग रहा है। इसका मिरर तो देखो गाइस, एकदम दोनों तरफ से घुमा हुआ है। चलो चलो चलो, रास्ता पतला है लेकिन गाड़ी बड़ी है, फिर भी मज़ा तो आ रहा है। क्या बात है क्या बात है। चलो इसको रखते हैं, दूसरी गाड़ी लेते हैं। वाह, ये देखो ट्रैक्टर। ओ नो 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 नो, ये तो ट्रैक्टर में इसने जेसीबी बना दिया है। ओहो हो, क्या बात है क्या बात है। चलो चलो, पावर ट्रैक्टर। और ये क्या है गाइस, ये तो प्योर ट्रैक्टर है। इसका कलर देखो कितना बड़ा है, छोटे रास्ते से इसको जाने में दिक्कत हो रहा है, लेकिन फिर भी जाएगा। कितनी प्यारी है ये गाइस, देखो देखो देखो। चलो दोस्तों देखो, खराब रास्ता गिरते गिरते बचा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो जल्दी।